आप सबको गोपाल राजू का नमन। देखिए, खांसी की एक ऐसी प्रॉब्लम है, हर आदमी इससे सफ़र कर रहा है। और खांसी किसी भी टाइप की, चाहे वो ड्राई है, चाहे वो कफ वाली है, चाहे किसी मेडिसिन की रिएक्शन की वजह से है या किसी एलर्जी की वजह से है। हमारे डॉक्टर साहब, डॉक्टर विजय आहूजा, फॉर द लास्ट 34 ईयर्स इनको एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस है इन्हें आयुर्वेदिक मेडिसिन का, और मिसलेनियस अपनी भी मेडिसिन प्रोडक्ट ये बनाते हैं। मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं डॉक्टर से पूछूंगा ये प्रोडक्ट दिखाने जा रहे हैं, क्या स्पेशलिटी है इस वाले प्रोडक्ट की। डॉक्टर साहब आप बताएंगे ताकि पब्लिक को अवेयरनेस हो, क्या चीज़ है, क्या ये वाला आपने जो बताया मुझे, क्या चीज़ है ये चिरायु की कफ तुलसी है। अच्छा, चिरायु कंपनी की कफ तुलसी है, प्योर आयुर्वेदिक है जी। इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। इसमें ज़्यादातर पुदीने का, कटेरी का, सोमलता, जो कि खांसी की एकमात्र दवा है, इसको अंग्रेजी में इफिड्रा भी बोलते हैं। अच्छा। और पुरानी सी पुरानी खांसी को भी उखेड़ फेंकती है। तुलसी है, हंसराज है, मुलेठी है। मुलेठी का खास तौर से रोल है कि अगर आपके गले में खुश्की है, शुष्कता से खांसी हो रही है, तो ये आपको बहुत ज़्यादा सूदिंग इफेक्ट देगी। और लगातार अगर आप प्रयोग करेंगे तो भी इसका कोई साइड इफेक्ट हमारे ज्ञान में, हमारी नॉलेज में, संज्ञान में आज तक आया नहीं है जी। नंबर 3, और लेकिन इसको पीने का तरीका बिल्कुल अलग है, क्योंकि ये आयुर्वेद है और आयुर्वेदिक दवाइयों को हम ये रिकमेंड करते हैं कि वो गर्म पानी से ही लें। और इसको भी लेने का जो बड़े लोगों के लिए है, उनको 2-2 चम्मच 1 कप गर्म पानी में डाल के पीनी है, हिला के। और जैसे हम चाय पीते हैं चुस्की मार के, इस ढंग से अगर लेंगे तो बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ये हम दिन में 3 बार ले सकते हैं। और इवन मैं रात को भी रिकमेंड करता हूँ, रात को सोए सोए जैसे हम लेट जाते हैं तो उसके बाद में सोए सोए गला खुश्क हो जाता है और खांसी का दस्का लगना शुरू हो जाता है, तब भी मैं चौथी बार भी इसको रिकमेंड करता हूँ कि वो ज़रूर पिएं जी। और शांति से सोएं। और कोई नशा नहीं है, मतलब ज्यादातर दवाइयों में नशा होता है, इससे आपको नशा भी नहीं महसूस होगा। इसका डॉक्टर साहब 2 चीजें, एक तो साइड इफेक्ट, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है होने को। देखिए, कोई कॉन्स्टिट्यूएंट किसी पेशेंट को नहीं सूट करता तब तो एक एक्सेप्शन है, अदरवाइज 99% कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अच्छा, किस एज के लोग ले सकते हैं? किसी भी एज के ले सकते हैं, बस डोज का फर्क आता है। जो बहुत छोटे बच्चे हैं उसमें हम 5 बूंद, वो भी 1 चम्मच गर्म पानी में देनी होती है। और जो बड़े एडल्ट कहलाते हैं, 16-17 साल, 15 साल वाले, 2-2 चम्मच दिन में 3 बार ले सकते हैं। तो ये डॉक्टर साहब कौन सी कंपनी बनाती है ये? चिरायु। चिरायु का है ये। और इसकी कॉस्ट क्या है? 75 के आसपास होगी। अच्छा, 72। इसके इंग्रेडिएंट्स जो बताया आपने, कटेरी है, सोमलता है, तुलसी, अर्क है, सारा आयुर्वेदिक, हंसराज है, मुलेठी है, अड़ूसा है, काली मिर्च है, कहीं इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है, पुदीना है। मतलब आप रिकमेंड करेंगे, है ना? मैं तो बिल्कुल 34 साल का, पिछले, क्योंकि दर्जनों आ रही है, हाँ, दर्जनों आ रही हैं। कब 100 बॉटल्स तक भी बेच देता हूँ तुलसी के नाम से, दर्जनों आ रही हैं। नहीं, ये तुलसी खाली तुलसी नहीं, ये पूरा नाम ही कफ तुलसी है इसका। और मुझे इस प्रोडक्ट पे पूरा भरोसा है। बहुत बहुत धन्यवाद आपसे, आपका डॉक्टर साहब। और देखिए, आप इसको हम प्रमोट करते हैं, है ना, आपके माध्यम से आप इसको रिकमेंड कर रहे हैं। आप लोग देखते रहिए गोपाल राजू मोटिवेशनल वीडियोस, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फॉरवर्ड कीजिए। एक छोटा सा नोटिफिकेशन बेल आता है, इसमें प्लीज़ ज़रूर क्लिक कर दें। और एक चीज़ मैं ज़रूर ये एडवाइस करूँगा कि कभी भी अपना वैद्य बनना, अपना डॉक्टर बनना इंजूरियस हो सकता है। इसलिए कभी भी कोई भी मेडिसिन ले रहे हैं, हम ये दे रहे हैं सिर्फ एजुकेट करने के लिए, ताकि लोगों को अवेयरनेस हो। कभी करते हैं तो अपने जो भी फिजिशियन है आपसे, उनकी रिकमेंड करें। हमारे डॉक्टर आहूजा जी, इन्होंने टाइम दिया अपने बिजी शेड्यूल से, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और हम इस टाइप के आपके और भी प्रोडक्ट्स जो हैं आप होम्योपैथिक के हमारे, उनको हम प्रमोट करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।